वेलकम दोस्तों, जय श्री राम। आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। आपने देखा होगा पहली वीडियो में यहाँ से कटा हुआ था सारा इधर से, और अभी हमने तैयार कर दिया है, एकदम ओके हो चुका है। पकड़िए भाई ने एक बार यहाँ से, इधर उधर घूमेगा ऐसे करके, ये सेंटर में रहेगा। ऐसे ऐसे रहेगा भाई, ऐसे ऐसे चलेगा। फिर ये फोर्कलिप का पार्ट है सारे बंदे ये, और मुझसे नहीं फोर्कलिप कह रहे थे रविंदर जी, कभी आ रही है कैंसिल। और ये इसकी पिन है। ये देखो अनुज भाई भी अपना फोर्कलिप बनाने लगा।